वेलकम टू माय चैनल। इस बार मैंने किचन के लिए अपनी दिवाली पर कुछ खरीदा है, मैं आपको दिखाती हूँ क्या, जो कि है फिलिप्स का सैंडविच मेकर। चलिए ओपन करते हैं। ये है मेरा न्यू सैंडविच मेकर। मैं इसके कलर की बात करूं तो इसका कलर है सिल्वर और ब्लैक, बहुत ही अच्छा लगता है। और मैं आपको इसको ओपन करके दिखाती हूँ। टोटल 2 सैंडविच बन सकते हैं, एक इधर एक इधर, और बहुत ही अच्छा है। इसकी क्वालिटी बहुत ही बेस्ट है, बहुत ही अच्छे सैंडविच बनते हैं। आप भी ट्राई कीजिए, बहुत अच्छा है, इसमें बहुत अच्छे सैंडविच बनते हैं। अगर आपको अच्छा लगे तो आप भी ये खरीद सकते हैं। मैंने लखनऊ के लुल्लू मॉल से लिया था। अगर आपको पसंद आए तो आप भी ले सकते हैं। इसकी प्राइस है 1800 समथिंग। Thank you.